ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो देखो ट्रैक्टर की ट्रॉलियां खड़ी हुई हैं। ये देखो, अरे वाह, सभी ट्रैक्टर की मिट्टी से भरकर ट्रॉली खड़ी हुई हैं। और देखो, इन्होंने तो यहाँ पर गोला बना रखा है। और देखो बच्चों, यहाँ पर ट्रॉलियों के पीछे सभी के देखो तो सही बच्चों, फावले रखे हुए हैं। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, इनके ट्रैक्टर कहाँ पर हैं? अरे बच्चों देखो, यहाँ पर सभी ट्रैक्टर खड़े हुए हैं। और देखो तो सही, सभी ट्रॉलियों ने गोला बना रखा है। चलो फटाफट से बच्चों, पहले हम ये वाले ट्रैक्टर को लेकर चलेंगे आगे। चलो बच्चों, फटाफट से इसकी ट्रॉली जोड़ देंगे। अरे वाह, ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली को जोड़ दिया। फावले को लगा देंगे ट्रॉली में। चलो ट्रैक्टर, तुम यहाँ से लेकर जाओ, अब जाओ। अरे वाह, कितने बढ़िया से एक ट्रैक्टर बच्चों चला गया इधर की तरफ। अब देखो बच्चों, यहाँ पर एक और ट्रैक्टर है। चलो ट्रैक्टर, तुम भी आ जाओ। अरे वाह, एक और ट्रैक्टर आ गया है। और देखो, ये रही ट्रॉली। बच्चों ये तो स्वराज ट्रैक्टर है, एकदम बढ़िया से। अब यहाँ पर फावले को रख देंगे इसकी ट्रॉली में। अरे वाह बच्चों देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा यहाँ से। अरे वाह, एक ट्रैक्टर और चला गया बच्चों। देखो, यहाँ पर पहिए छपे हुए हैं ट्रैक्टर के। अब देखो बच्चों, यहाँ पर एक और ट्रैक्टर है। चलो ट्रैक्टर, तुम भी आ जाओ। अरे वाह बच्चों देखो, अब हम ये वाली ट्रॉली को लाएंगे। अरे वाह, चलो इसका फावला उठाकर लाएंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली में हमने देखो जोड़ दिया है एकदम बढ़िया से मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली को। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा यहाँ से। अरे वाह, एक ट्रैक्टर और चला गया बच्चों। अब देखो, यहाँ पर एक और ट्रैक्टर है, जो कि बच्चों बहुत बढ़िया ट्रैक्टर है। चलो, ये वाला ट्रैक्टर भी आ जाएगा। और देखो, इसकी ट्रॉली ये रही। अरे वाह बच्चों देखो, यहाँ पर तो एकदम बढ़िया से ट्रॉली को जोड़ दिया हमने। चलो फावले को लगा देंगे। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर जाएगा यहाँ से। अरे वाह, एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों, यहाँ पर है महिंद्रा ट्रैक्टर, जो कि बहुत सुंदर ट्रैक्टर और बहुत पावरफुल ट्रैक्टर है। चलो ट्रैक्टर। अरे वाह, ट्रैक्टर आ गया है। और देखो, ट्रॉली ये रही, जोड़ देंगे ट्रॉली को। अरे बच्चों देखो, ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली को जोड़ दिया हमने। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा यहाँ से लेकर। चलो ट्रैक्टर, तुम भी जाओ। अरे बच्चों देखो, यहाँ से तो सभी ट्रॉलियों को भेज दिया, जो कि गोला बनाकर खड़ी हुई थी। और देखो बच्चों, यहाँ से सभी ट्रैक्टर चले गए हैं लेकर अपनी अपनी ट्रॉलियों को। तो बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय बच्चों।